अबे रुको रुको, कहाँ जा रहे हो? अंदर। अगर तुमको अंदर जाना है तो तुम्हारी इस ट्रैक्टर को सबसे पहले ग्रीन कलर करवा के आना पड़ेगा। ठीक है भाई, सबसे पहले मैं अपने ट्रैक्टर को ग्रीन कलर करवा के आता हूँ। यार आज तो मैं अपने ट्रैक्टर को ऐसा कलर करके बना दूंगा कि उसका भी देखकर होश उड़ जाएगा। अरे वाह, ये तो कलर होके रेडी हो गया। अब मैं जाता हूँ। देखने से पहले एक माँ ही होती है जो हर मुसीबत से लड़के आपको दुनिया की सारी खुशी देती है। तो आज उस प्यारी माँ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अरे भाई, अब तो मुझे अंदर जाने दो। मैं अपने ट्रैक्टर को ग्रीन कलर करवा के आ गया।